महाकाशरू फेरी आसी सुनीता विलियम्स। तेबे एलन मस्क कंपनी स्पेस एक्स ड्रैगन फ्रीडम कैप्सूल द्वारा से समस्त को फेराई अणा जाइछि। सुनीता को महाकाशरू पृथ्वी पृष्ठ को फेराई आनिथिबा एलन मस्क कंपनी स्पेस एक्स ड्रैगन कैप्सूल विषय रे आपण माने जानिबा को चाहछन्ति कि तेबे आज भिडियोटी आपण मानक पय बहुत गुरुत्वपूर्ण। स्पेस एक्स ड्रैगन फ्रीडम कैप्सूल निर्माण हेबा परठारु ए पर्यंत 49 थर महाकाश को छड़ा जाइछि। ड्रैगन कैप्सूल 44 थर इंटरनेशनल महाकाश स्टेशन इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को यात्रा करिछि। 4 जण महाकाशचारी को फेराई आनिबा पई नासा स्पेस एक्स ड्रैगन को कैप्सूल को बाछिथिला। एही कैप्सूल एकाथर के 7 जण महाकाशचारी बसी परिबे। तेबे एही खाली कैप्सूल ओजन 7700 किलोग्राम। एही कार्गो एवं महाकाशचारी मानक सहित उत्क्षेपण करा समय यार सर्वाधिक ओजन 12500 किलोग्राम पर्यंत पहुंची थाए। तेबे जदि आम मूल्य कथा देखा स्पेस एक्स को ड्रैगन कैप्सूल एवं फाल्कन 9 रॉकेट व्यवहार कर 4 महाकाशचारी को पृथ्वी को अणाइला। एपरी परिस्थिति रे फाल्कन 9 लॉन्च मूल्य 580 कोटी टंका होइतिबा बेले ड्रैगन कैप्सूल मूल्य होउछि 1170 कोटी टंका अर्थात 140 नियुत डॉलर। तेबे रिपोर्ट अनुसार स्पेस एक्स ड्रैगन स्पेसक्राफ्ट प्रति सीट मूल्य प्राय 55 नियुत अर्थात 45 बिलियन टंका। तेबे चैनल को सब्सक्राइब करंतु, वीडियो को लाइक करंतु एई भली इंटरेस्टिंग न्यूज़ देखिया पे।